हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त शुभम आप सबका स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल में जिसका नाम है कॉफ़ी कॉर्नर। जैसा कि आप जानते हैं, आज हम देखेंगे कि इप्सम का L805 जो प्रिंटर है वो इंस्टॉल और अनबॉक्सिंग कैसे करते हैं। तो ये बॉक्स खोलने के बाद हमें ये मिलता है, ये सीडी मिलती है जिसको हमें इंस्टॉल करना पड़ता है। उसके बिना ये ये प्रिंटर जो है चालू नहीं होता है। तो उसके साथ ये यूज़र मैनुअल भी मिलता है और इसके साथ ये सीडी मिलती है जिसको हमें इंस्टॉल करना पड़ता है। उसके साथ ये हमें टोनर की बॉटल्स मिलती है जिसको हमें डालना पड़ता है प्रिंटर के अंदर। ये 6 बॉटल्स मिली है जिसको कोड के हिसाब से डालना पड़ता है। मैं आपको आगे बताऊंगा, ये वीडियो आखिर तक देखिए। ये जो है उसका USB है जिसको हम CPU से कनेक्ट करेंगे और ये पावर सप्लाई का केबल है। उसके बाद हम इसको पूरा खोलेंगे। ये वो है जो इस पे CD प्रिंटिंग भी कर सकते हैं, उसके साथ ID प्रिंटिंग भी कर सकते हैं इससे। ये वो है, इसके ऊपर CD रख के और ID के वो कार्ड भी रख के उस पर प्रिंटिंग की जा सकती है। तो ये हम बाहर निकाल रहे हैं, टेबल पर रखेंगे। इसका वो जो पन्नी है वो निकाल लेंगे। जी हाँ, ये निकल रहे। तो इसको हम पलटा लेंगे। तो ये इसकी पैकिंग है वो बहुत ही बढ़िया है। जगह जगह से इसको चिकट पट्टी से चिपकाया गया है। उसको खोलने में थोड़ी दिक्कत होगी लेकिन खोलना तो पड़ेगा। ये भी सिक्योरिटी के हिसाब से होता है, वो पुर्जे वगैरह ख़राब ना हो जाए इसलिए इतनी ज़्यादा पैकिंग की जाती है। इसको खोल के यहाँ से, हाँ तो ये ऐसा खुलता है। यहाँ से कागज़ डाला जाता है। यहाँ पर जो है वो इंक भरी जाती है जिसको हम टोनर भी कहते हैं, वो भरा जाता है यहाँ पे। और ये ऐसा अच्छी तरह से यहाँ से देखो, एक मिनट में आपको दिखाता हूँ। यहाँ से लॉक होता है। तो यहाँ पर कुछ बटन्स दिए हुए हैं। ये पावर सप्लाई का बटन है, ये देखो फर्स्ट वाला पावर सप्लाई का बटन है, सेकंड वाला वाईफाई का बटन है और ये
ये कुछ बटन्स है यहाँ पे, मैं आगे भी इसके बारे में कुछ जानकारी दूंगा। तो ये केबल है जिससे हम अपने सीपीयू को जोड़ते हैं, प्रिंटर को, वो ये केबल है। उसके बाद यहाँ पे जो केबल है उससे हम पावर सप्लाई देते हैं। यहाँ पे ये पिन लगा के हम पावर सप्लाई को वो इसमें डाल देंगे पावर। तो यहाँ पे ये इंक भरी जाती है, तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से। यहाँ तो पहले ही इंक डल चुकी है, फिर भी मैं आपको बताऊंगा कैसे डाली जाती है। ये कुछ कोड्स है, उस कोड्स के हिसाब से इसमें इंक भरी जाती है। तो ये जो कैप है मैं आपको बताऊंगा, एक कैप, इसको निकाल के आड़ा करके इस कैप में के अंदर इंक भरी जाती है। ये सब कैप निकाल के इस कोड्स के हिसाब से इसमें इंक डाली जाएंगी। उसके बाद इसको फिर से इस लॉक में लगा के इस लॉक में फिर से लगाना पड़ेगा। हाँ, ये उठा के इसमें फिट कर देना पड़ेगा, तो ये इंक फिल हो जाएगी। ये सीडी पहले से इंस्टॉल करके रख दी है हमने, इसलिए मैं फिर से नहीं इंस्टॉल करूँगा। इंक डालने के बाद ये जो बटन है लास्ट से दूसरा, ये 30 सेकंड तक दबा के रखना होता है, जिससे इंक पूरी खींच के आ जाती है इसमें, और पूरी इंक फिल हो जाती है अच्छी तरह से। 30 सेकंड तक इसको दबा के रखना पड़ता है। हम एक प्रिंट निकाल कर देखेंगे कैसा आएगा प्रिंट निकालनी चालू हो रही है। हाँ, ये चालू हो गई है। यहाँ पे ये प्रिंट होके आ रहा है, तो देखेंगे कैसी प्रिंट आती है। कागज़ तो अंदर चला गया, थोड़ी देर के बाद प्रिंट होके वापस आएगा। ये देखो, ये तस्वीर प्रिंट होके बाहर आ रही है। हम देखेंगे कि ये कैसी प्रिंट आई है। हाँ, तो ये प्रिंट आई है इस तरह से। देखिए, जिस तरह से हमने कंप्यूटर में क्रॉप करके रखा था, ज़्यादा फोटोशॉप नहीं की थी हमने, इस तरह से दिख रही है दोस्तों।